ये साल 1911 का दिन था। इटली की एक नई ट्रेन अपने पहले सफर पर निकली। ट्रेन में 100 से ज्यादा लोग सवार थे। सब खुश, सब उत्साहित। जैसे ही ट्रेन एक लंबी सुरंग के पास पहुंची, अचानक अंदर से अजीब सा सफेद धुआं निकलने लगा। 2 यात्री डर गए और चलती ट्रेन से कूद गए, लेकिन बाकी लोग अंदर ही रह गए। ट्रेन सुरंग में गई और फिर कभी बाहर नहीं आई। लोग घंटों इंतजार करते रहे, लेकिन ट्रैक के उस पार सिर्फ सन्नाटा था। ना ट्रेन, ना लोग। कहते हैं वो ट्रेन आज भी कहीं दिखती है, कभी रात में तो कभी किसी दूसरे देश में। लेकिन सवाल आज भी वही है, आखिर वो ट्रेन गई कहाँ?